ये मजीद भी मेरे भाईजान मैं आपको ना इनकी चक्की आपको दिखा रहा हूँ। और ये चेक करें मेरे भाईजान, 5-5 किलो, 6-6 किलो, 7-7 किलो एक एक जानवर की चक्की है माशाल्लाह। और नंबर 1 पे मेरे भाईजान ये देखें नासरी, आपको दुम्बा आपको दिखा रहा हूँ, आपको इनकी चक्की भी दिखा दूँ। अब्बला टाइप में आ रहा है माशाल्लाह, ये चक्की इसकी देखें। और ये चीज़ मेरे भी आपने चेक करनी हुई। और इनमें आपको एक चाहिए और दो बैक कैमरे से मेरे भी मैंने आप ये जानवर आपको दिखा रहा हूँ। और सबसे पहले ये देख ले मेरे भाईजान, आपको चला के दिखा रहा हूँ। अभी ये माशाल्लाह और घास पटा खुद ब खुद खाते हैं और जानवर ये छोटे नहीं है। और 2024 की कुर्बानी पे भी आप लगा सकते हैं और 2025 के लिए रखना चाहते हैं और 2025 की भी कुर्बानी पे लगा सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो मेन और कुर्बानी होती है ना वो मुंद्रे की और इसी दुम्बे की कुर्बानी होती है। अगर आप शौकिया तौर एक आप अच्छी कुर्बानी करना चाहते हैं मेरे भाईजान, आप इंतहाई मुनासिब रेट में आप अभी रब्ता करें इंशाल्लाह। इंतहाई मुनासिब रेट में आप मेरे दोस्त मैं ना आपको सिर्फ आपको ना नस्ल की पहचान करवाने लगाऊं। और काफ़ी दोस्त कह रहे थे ना यार यूसुफ भाई आप ना मैं नासरी दुम्बे दिखाएं। नासरी दुम्बे ये कहाँ से मिलते हैं? जो ना 250 केजी और 300 केजी वजन कर लेते हैं और उनकी कम अज़ कम चक्की जो होती है ना 40 से 50 किलो की उनकी चक्की जो होती है। जैसे आप वीडियो में देखते हैं ना इतना इतना बड़ी बड़ी चक्की होती है और नासरी दुम्बे होते हैं वो। आज मैं आपको ना इस वीडियो में आपको क्लियर आपको बताऊंगा ये कहाँ से मिलेंगे मेरे भाईजान। आपको इतना मुनासिब जो मिलेंगे ये किस जगह से मिलते हैं, पूरी डिटेल पूरी मालूमात आपको बताऊंगा। वीडियो आपने शुरू से रखना, आपने एंड तक आपने देखनी होगी। आज मैं आपको नासरी दुम्बे आपको दिखा लूँगा। कोई भी आपको लोग आपको दिखाते नहीं है, ना किसी के पास ऐसे होते हैं जो 50 किलो और 40 किलो उनकी चक्की हो अकेली। लेकिन ये कम अज़ कम ये वजन कितना करते एक एक करके आपको दिखाऊंगा। वो काफ़ी दोस्त कर देना यार यूसुफ भाई हम शौकिया तौर इनका शौक रखते हैं, पालना चाहते हैं, हमें एक चाहिए, दो चाहिए, लाटें चाहिए। अगर सस्ता कारोबार करना है ना सिर्फ 2.5-3 लाख का, 2 लाख का, 1.5 लाख का, लाख रुपये का, 50,000 का ना ये आपके लिए बहुत ज़बरदस्त है। मज़े की बात ये अगर आपने ये लेने है ना इनकी वैक्सीन कर चुकी हैं, इनकी आपको कोई वैक्सीन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब्बलक प्रिंट में माशाल्लाह आ रहे हैं, एक एक करके आपको दिखाऊंगा। ऑल पूरा पाकिस्तान में मेरी कार्गो भी है, कार्गो भी हो जाएगा। आना चाहते हैं अच्छी बात है, खुद आ जाए, देखभाल के भी आप ले सकते हैं। और नंबर ऊपर मेरे मेंशन किए हुए हैं वीडियो में माशाल्लाह। टोटल तादाद के हिसाब से 18 जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। 18 जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आपको बहुत ही ज़बरदस्त इंशाल्लाह मेरे आपको दिखाऊंगा। लेकिन सिर्फ मैं ये आपको ना सिर्फ 3 घंटे की ऑफर दे रहा हूँ। 3 घंटे के अंदर जिस दोस्त ने रब्ता किया ना दुम्बों का ना मालिक बन जाएगा। जो दोस्त लेना चाहता है 3 घंटे के अंदर मुझे कॉल करें, आप ना सौदा डन करें। 3 घंटे में सिर्फ ऑफर होगी, 3 घंटे के बाद फिर यह ऑफर आपको नहीं मिलेगी, फिर इनका रेट और हो जाएगा। जो दोस्त लेना चाहता है फ़ौरन कॉल करें, अभी आप नंबर मिलाएं, इंशाल्लाह आपको बहुत इंतहाई मुनासिब आपको रेट मिलने वाले हैं। और इनका रेट जो है ना आपकी 100 से ज़्यादा मुनासिब प्रिंट वाले आपको ऐसे नासरी मुंद्रे ना किसी जगह से मिलते हैं, ना मंडियों से मिलते हैं। सिर्फ मैंने स्पेशल अपनी ब्रीड मैंने आपको दिखा दिया क्योंकि काफ़ी दोस्त कह रहे थे ना यार यूसुफ भाई हमें नासरी दुम्बे दिखाएं, ये हमें नहीं मिलते। बड़ी मुश्किल से मैंने आपको दिखा दिया है, इंशाल्लाह ये आपको पसंद है। बाकी एक एक करके आपको दिखाऊंगा, लाट भी आपको पूरा रेट और वजन और इनकी उम्र एक नासरी दुम्बे की मैं आपको एक पूरी मालूमात आपको बताऊंगा। बैक कैमरे से मेरे भी मैंने आप ये जानवर आपको दिखा रहा हूँ। और सबसे पहले ये देख ले मेरे भाईजान, आपको चला के दिखा रहा हूँ। अभी ये माशाल्लाह और घास पटा खुद ब खुद खाते हैं और जानवर ये छोटे नहीं है। और 2024 की कुर्बानी पे भी आप लगा सकते हैं और 2025 के लिए रखना चाहते हैं और 2025 की भी कुर्बानी पे लगा सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो मेन और कुर्बानी होती है ना वो मुंद्रे की और इसी दुम्बे की कुर्बानी होती है। अगर आप शौकिया तौर एक आप अच्छी कुर्बानी करना चाहते हैं मेरे भाईजान, आप इंतहाई मुनासिब रेट में आप अभी रब्ता करें इंशाल्लाह। इंतहाई मुनासिब रेट में आपको मिलेंगे। चला फिरा के आपको दिखा रहा हूँ। और ऐसे क्वालिटी माशाल्लाह सिर्फ आपको मुंद्रा गोट फॉर्म से इंशाल्लाह आपको मिलेगी। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त प्रिंट में आ रहे हैं और इनका जो वज़न होता है मेरे भाईजान जो बड़े और 2 दांव जो जाए ना कमो पेश 300 केजी इनका जिंदा वज़न होता है। तो 50 किलो और 40 किलो और इनकी चक्की होती है। चक्की भी मैं आपको एक एक करके आपको दिखाऊंगा। अगर लाट नहीं ले सकते और अगर यार
अगर एक के दो लेंगे ना, एक के दो भी मिल जाएंगे, एक एक करके आपको दिखाऊंगा। अगर लाट पूरी लेना, लाट मेरे भाई आपको पूरी भी मिल जाएगी, रेट बिल्कुल मुनासिब होगा। अगर लाट लें, लाट का आपको एक रेट मिलेगा। अगर एक दो लेना चाहते हैं, एक दो भी मिल जाएंगे। मैं सिर्फ 3 घंटे की मेरे भाई ने आपको ऑफर दे दिया। जिस दोस्त ने 3 घंटे के अंदर ही अंदर रब्ता किया होगा ना, फिर वो लाट की लाट आप उठा लेंगे, लेकिन आधे रेट से बिल्कुल कम दूंगा, क्योंकि मैंने कहा भाइयों को सिर्फ एक अच्छा शौक करूँ, एक अच्छी चीज़ दिखा दूँ। ये वो जानवर है जो सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास सब पे बर्दाश्त करते हैं, और घास पट्टा भी आपके सामने इनको खिला रहे हैं माशाल्लाह। एक्टिव जानवर है। और इनकी उम्र जो मैं आपको पहले बता देता हूँ, और इनकी उम्र जो है ना मेरे भजन मैं आपको बताऊँ, कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा 3 महीने इनकी उम्र है। और वज़न जो होगा ना, अभी वज़न भी आपको पूरी लाट का आपको वज़न बता देता हूँ। इनका जो वज़न है और 20 तो 25 किलो के दरमियान में इनका वज़न है। और मेरे भाई बात छोटे बड़े की नहीं होती, बात एक नस्ल क्वालिटी की होती है। नस्ली जानवर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको दिखा दे। जिस दोस्त को चाहिए अभी कॉल करें, बाकी एक एक करके आपको नपवा के भी आपको दिखाता हूँ। अगर लाट चाहिए, लाट का आपको एक रेट मिलेगा। अगर कहते हैं यार यूसुफ भाई हमें एक चाहिए, 2 चाहिए ना, मेरे भाई मैं आपको ये भी नहीं कह सकता 1500 जो ऊपर जो नीचे होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। रेट पर आपको उनके मुताबिक आपको मिलेगा। और नंबर 1 पे मेरे भजन ये देखें, नासरी आपको दुम्बा आपको दिखा रहा हूँ, आपको इनकी चक्की भी दिखा दूँ। अब्लक टाइप में आ रहा है माशाल्लाह। ये चक्की इसकी देखें, और ये चीज़ मेरे भी आपने चेक करनी हुई। और इनमें आपको एक चाहिए और 2 चाहिए, आप स्क्रीनशॉट लेके सेंड करते रहें, और मैं आपको उनका अलग से भी रेट आपको बताऊँगा। और अच्छी क्वालिटी वाला अगर अपने मुनासिब पैसों में ना आपने सीजन लगाना है ना कुर्बानी का ना, आप इनका इंतहाई मुनासिब ले सकते कर सकते हैं कुर्बानी का सीजन, क्योंकि इनको गरीब भी खरीद सकता है, अमीर भी खरीद सकता है। एक दिखाने का मकसद क्या होता है, दुम्ब दिखा, और इसमें ना चीज़ आपको सही तरह से नज़र आ जाएगी मेरे भजन, ताकि ख़रीदने के लिए आपके लिए आसानी हो सके। क्योंकि इनका एक वज़न वेट बहुत होता है, लेकिन ये इनकी ग्रोथ ज़्यादा बहुत जल्द होती है, क्योंकि ये माशाल्लाह और आम जी ग़िज़ा पे पलते हैं। इनकी मेन ग़िज़ा नहीं होती, इसका मतलब ये नहीं है कोई इनकी अच्छी खुराक होती है, और ऐसा कोई सी नहीं। इनको जैसा भी चारा हल्के से हल्का डाले इनको आप डाल सकते हैं। ये चीज़ चेक करें मेरे भाई। और इनका वज़न 20 तो 25 किलो के दरमियान में है, और इनकी उम्र 3 महीने 3.5 महीने की एज है। ये चीज़ मेरे भी आपने चेक करना है। दूर से जो बना रहा हूँ, ये इनकी चक्की देखे माशाल्लाह ज़बरदस्त मुंदर। सर आपको 3 घंटे की ऑफर दे दी है। जिस दोस्त को चाहिए फ़ौरन रब्ता करें, आप बुक करवाएं। ऑल पूरा पाकिस्तान में मेरी कार्गो भी है, कार्गो भी करता हूँ। आना चाहते हैं अच्छी बात है, खुद भी आ जाएँ। वैक्सीन शुदा जानवर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको दिखा दिए हैं, और ये चीज़ें मेरे भी आपने चेक करनी होगी। हर जानवर अल्हम्दुलिल्लाह एक से बढ़कर है कि ये चक्की देखे माशाल्लाह, ये देख रहे ना, अभी भी इनकी जो चक्की है ना मेरे भी मैं आपको बताऊँ, और 4 किलो 5 किलो की अभी इनकी चक्की है। ये चीज़ चेक करें माशाल्लाह, 4 5 किलो की अभी भी चक्की है। और ये देखिए माशाल्लाह इसके 5 किलो से भी इसके ज़्यादा चक्की है। ये देख रहे ना, इसकी 5 किलो से भी ज़्यादा अभी चक्की है माशाल्लाह। चीज़ चेक करें। अब्लक में माशाल्लाह आ रहा है, ये भी माशाल्लाह आपको दिखा रहा हूँ, ये भी अब्लक में आ रहा है। अब्लक टैप है। ये देखें इनकी 7-8 किलो इनकी चक्की है। ये देखें चेक करें माशाल्लाह, 7-8 किलो इनकी चक्की है। ये चीज़ होती है मेरे भजन प्योर और अच्छी क्वालिटी और बनने वाले। और आपको मैंने स्पेशल वीडियो बना के आपको दिखाई। ये देखें इनकी भी 6-7 किलो इनकी भी चक्की है माशाल्लाह। और आपके सामने है, और जिस दोस्त को चाहिए फ़ौरन रब्ता करें। बिल्कुल मुनासिब रेट है, आपकी सोच से मुनासिब, जो दिल में सोच रहे होंगे ना यूसुफ भी हमें रेट ये देगा, उससे ज़्यादा मुनासिब देगा। ये चीज़ मेरे भी आपने चेक करनी होगी। 5-5 किलो 6-6 किलो 7-7 किलो इनकी एक एक जानवर की चक्की माशाल्लाह है। और चीज़ चेक करें माशाल्लाह, हर जानवर इसमें एक से बढ़ करके वैक्सीन शुदा आपको जानवर मिलेगा ना, उसमें आपको फ़ायदा होगा। ये चीज़ मेरे भी आपने चेक करनी होगी। ऐसा रेट आज है जो आपको देने लगे ना, दिल खोल के रेट आपको देने लगे। ऐसा रेट किसी ने नहीं दिया होगा, ना ये चीज़ किसी के पास होती है, ना लोग कोई आपको दिखाते हैं। मैंने अपने जानवर के अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको काफ़ी दोस्त कह रहे थे ना यार यूसुफ भाई जो आपके पास नासरी और दुम्बे हैं और वो हमें दिखाएं, हमें कहीं से नहीं मिल रहे। सिर्फ ये आपको मुंद्रा गोट फार्म से अल्हम्दुलिल्लाह आपको मिलेगा। अगर इससे ज़्यादा भी चाहिए, 50 चाहिए, 100 चाहिए ना, ऑर्डर करें, आपको ऑर्डर पे मिल जाएंगे जानवर। और ये भी माशाल्लाह जानवर चेक करें। अगर ये चाहिए टोकन बैनर लगवाएं, आप कार्गो भी ले सकते हैं। आना चाहते हैं अच्छी बात है, खुद आके ना देखभाल के ले सकते हैं। बाकी हर जानवर इसमें एक से बढ़ कर रह के, और आपके सामने चलते फिरते आपको जानवर दिखा रहा हूँ, एक्टिव है माशाल्लाह। इनमें कोई भी ऐब नुकसान जानवर नहीं है। चक्की देखे माशाल्लाह, फिर भी मैं आपको जानवर चला के भी आपको दिखा दूँ। चूल्हा नज़ारा, और ये चीज़ मेरे भी आपने चेक करनी होगी।
अगर ऐसा और अच्छा मुनासिब पैसे में काम करना ना, ये अब्लग में जानवर आ रहा है, कम से कम 7 to 8 किलो इनकी चक्की है माशाल्लाह। ये देखिए माशाल्लाह। और दोबारा भी मजीद भी मैं आपको जानवर आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको सही तरह से समझ आ जाए। आप 2-4 लाख से मेरे भजन आप काम करें, लाख से काम करें, 50,000 से काम करें ना, इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा होगा। इन मुंदरों को ना, और ये जो दुम्बे मैं आपको दिखा रहा हूँ, दुम्बे जो नासिर दुम्बे, इनको गरीब भी खरीद सकता है, अमीर भी खरीद सकता है। इनकी तो पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह इनकी डिमांड होती है। जहाँ भी इनको पालें आप पास दें, जहाँ भी इनको सेल करना है ना, आप इनको आसानी से मेरे भजन आप सेल करते हैं। अगर यही आप अगर कुर्बानी पे सेल करें ना, जो आप कुर्बानी पे तैयार जानवर हमसे लें ना, हम 2.5 लाख का 2 लाख का हम इनको सेल करते हैं। यही चाहता हूँ मेरे भैया थोड़ी खुद खिदमत और मेहनत करें, खुद मेहनत और खिदमत करके ना अपना कारोबार करें इंशाल्लाह, अपनी गोट फार्मिंग करें इंशाल्लाह। ये जानवर कामयाब ही है मेरे भाई। और नया के नया जो शौकीन भाई है, जो कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहता है, मेरे भाई बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ, ये जानवर आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। इन जानवरों को आप खरीद लें इंशाल्लाह, ये जानवर आपको बहुत ही फ़ायदा देंगे। और ये मज़ीद भी मेरे भाईजान मैं आपको ना इनकी चक्की आपको दिखा रहा हूँ, और ये चेक करें मेरे भाईजान, 4-5 किलो, 6 किलो, 7 किलो एक जानवर की चक्की है माशाल्लाह। ये आपके सामने है चक्की, देख रहे हैं ना। अगर आपको वीडियो में सही समझ नहीं भी आ रहे ना, आप इनको कॉल पे भी आप रब्ता करना, आप वीडियो कॉल में भी आप 1-2 लेना चाहते हैं, आप पसंद करते हैं, मजीद भी आपको इनको वीडियो कॉल पे आपको जानवर ये दिखा देंगे। और अगर आप रब्ता करना चाहते हैं, अभी रब्ता करें मेरे जन, अभी बुक करवा दें, आप खुद भी आ सकते हैं। अगर कार्गो नहीं लेना चाहते हैं, जो दूसरी कंट्री में मेरे भाई लोग बैठे वो कहते हैं यार हम नहीं आ सकते, आप कार्गो में भेज दें, मेरे भैया कार्गो भेजूंगा, लेकिन पेमेंट आपको पहले देनी पड़ेगी, फिर मैं आपको कार्गो भेजूंगा। लेकिन इनके प्रिंट मेरे भैया आपने देखने होंगे, प्रिंट ऐसे हैं, ये हर किसी को पसंद आता है ऐसा प्रिंट माशाल्लाह। अब्रक प्रिंट में माशाल्लाह आ रहे हैं। अगर जो दोस्त कारोबार नहीं भी करते ना, अगर अपने शौकिया तो रखना चाहते हैं, 1, 2, 4, 5 लेना चाहते हैं ना, 1, 2 भी मिलेंगे, 2, 4 भी पाकिस्तान में मेरी पूरे कार्गो भी है, कार्गो भी हो जाएंगे। और इंशाल्लाह आप आए डेरा गाजी खां, सिर्फ मुंद्रा गोट फार्म पे आपको ये जानवर आपको मिलेंगे। अगर 30 चाहिए, 50 चाहिए, 100 चाहिए ना, जितना भी आपको चाहिए आर्डर देना पड़ेगा मेरे भजन। आर्डर के मुताबिक आपको इंशाल्लाह हम आपको टाइम देंगे, 1 दिन का या 2 दिन का या 4 दिन का ना, उसी दिन के अंदर हम आपको जानवर भेज भी सकते हैं। लेकिन आप खुद आके ना पसंद करके ना आप ले जा सकते हैं। हाँ मेरे भजन मैं आप रेट में आपको बताता हूँ, इनका जो रेट बिल्कुल मुनासिब है, और ऐसा रेट आपको ना किसी ने दिया होगा, ना कोई आपको ऐसा रेट ना दे सकता है। क्योंकि मैं अपने भाइयों को ना वैसे रेट बिल्कुल मुनासिब देता हूँ। उसकी वजह क्या है, मैं अपनी जेब से रेट सस्ता नहीं दे सकता मेरे भाई, लेकिन क्या है मेरे अपने जानवरों की ब्रीड है, इसलिए मैं रेट पूरा पाकिस्तान के जितने गोट फार्म है ना 10,000 12,000 में आपको जानवर आपको सस्ता देता हूँ। और इनका जो रेट है सिर्फ आपको 18,500 के हिसाब से आपको पूरी लाट मिलेगी। अब मैंने आपको पहले भी बताया, अगर 1, 2 चाहिए ना, फिर उनका रेट पर उनके मुताबिक मिलेगा। पसंद आपकी होगी मेरे भाई, लेकिन ऐब नुकसान जानवर हमारा होगा। बाकी ठीक है दोस्त मेरे, और उम्मीद है मैंने आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आगे आपको मजीद भी ऐसी दिलचस्पी से आपको वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखाता रहूँ।